देख रहे हैं नेटवर्क 33 राजकुमार के साथ। दोस्तों, आज की कहानी में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें और साथ ही वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की एक और हिंदी हॉरर स्टोरी की ओर। दोस्तों, 25 दिसंबर साल 2007 ये वो तारीख थी जिस रोज़ मुझे अपने गांव लौटना था। दरअसल दादाजी के देहांत के बाद पापा के दोनों भाई अलग होना चाहते थे, इसलिए मुझे पिताजी ने तत्काल आने को कहा। पापा के कहते ही मैं अगली सुबह ही यानी कि 25 दिसंबर की सुबह शताब्दी एक्सप्रेस से रवाना हो गया। ट्रेन में थोड़ी भीड़ भाड़ तो थी, पर रिजर्वेशन होने के चलते मुझे सीट मिल गई थी, वो भी ऊपर की बर्थ, जो कि मुझे अकेले यात्री के लिए परफेक्ट थी। ट्रेन वक्त के साथ एक के बाद एक स्टेशन अपने निर्धारित समय पर पार कर रही थी। ऐसा लग रहा था कि ट्रेन मुझे खमानी ऑन टाइम पहुंचा देगी। खैर, दिन तो कैसे भी कट गया, पर और जब बोगी की रोशनी मध्यम हुई तो कब मैं गहरी नींद में खो गया पता ही नहीं चला। तभी कोई इसी बीच ट्रेन में कोई जोर से चीखा, जिसकी चीख सुनकर मैं एकदम से धड़पड़ाते हुए उठा और जब मैंने अपर बर्थ से नीचे देखा तो मैं न पाया कि सभी लोग सो रहे हैं। मैंने अपनी तसल्ली के लिए अच्छे से हर सीट पर देखा, पर मुझे कोई ऐसा नहीं दिखा जो जगह हो। फिर वो चीख किसकी थी? कुछ देर इस विषय पर सोचने के बाद मुझे लगा कि मुझे कोई भ्रम हो गया होगा। ये मानने के बाद मैं फिर से अपनी बर्थ पर लेट गया। दोस्तों, अभी मैं लेटा ही था कि तभी मुझे पेशाब लग गई और जब मैं पेशाब करने के लिए अपनी बर्थ से उतरकर टॉयलेट की तरफ बढ़ा तो मुझे किसी के पायल की छन छन की आवाज़ सुनाई दी, जो कि उधर से आ रही थी जिधर टॉयलेट था। पर जब मैं वहां पर पहुंचा तो मुझे 3 लड़के दिखे जो ट्रेन के गेट के पास सो रहे थे, पर वो पायल वाली नहीं दिखी। खैर, उस वक्त मैंने भी इतना गौर नहीं किया क्योंकि सूसू का प्रेशर तेज हो गया था, इसलिए मैं फौरन ही टॉयलेट में घुस गया और जब मैं हल्का होने के बाद अपने हाथ धोने के लिए वाश बेसिन की तरफ अपना चेहरा किया तो मेरी चीख निकल गई। दरअसल मेरे सामने जो आईना था उसमें मेरा चेहरा किसी दूल्हे की तरह सजा हुआ दिख रहा था और जब मैंने अपने हाथ पर ध्यान दिया तो मैंने पाया कि मेरे हाथों में मेहंदी लगी थी। पहले तो मुझे लगा कि मैं कोई सपना देख रहा हूँ, पर जब मेरे चीखते ही टॉयलेट के दरवाजे पर किसी ने थपथपाते हुए कहा, अरे भाई, क्या हुआ भाई साहब, आप ठीक तो हैं? तो मैं और भी ज़्यादा डर गया क्योंकि अब मुझे यकीन हो गया था कि ये कोई सपना नहीं है। अभी मैं टॉयलेट में खड़ा यही सोच रहा था कि मेरे साथ ये मजाक किसने और क्यों किया है कि तभी बाहर से आवाज़ दे रहा शख्स चीखते बोला, भाई साहब आप ठीक तो हो? पर इस बार उस आदमी के आवाज़ देने के बाद मैंने दरवाज़ा खोला और मैं बाहर आ गया। अभी मैं बाहर आया ही था कि दरवाजे पर खड़ा शख्स बोला, क्या हुआ, आप ऐसे क्यों चीखे? उस वक्त मैंने उस शख्स को कोई जवाब नहीं दिया और चुपचाप अपने बर्थ की सीट पर आकर बैठ गया और ये सोचने लगा कि मेरा ये हाल किया किसने। अभी मैं अपनी बर्थ पर बैठा यही सोच रहा था कि तभी वो ही आदमी मेरे पास आकर बोला, अरे भाई साहब, आप यहाँ पर बैठे हैं और आपकी मिसेज तो आपको बाहर खोज रही है। आपकी नई नई शादी हुई है तो थोड़ा जिम्मेदार बन जाओ। अभी वो आदमी पता नहीं क्या बकवास किए जा रहा था कि तभी मैं उस पर खिसियाते हुए बोला, अरे आपका दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया है? किसकी मिसेज? और तुमसे किसने कह दिया कि मेरी शादी हो गई है? मेरे ऐसे भड़कने और ऊंची आवाज़ में जवाब देने के चलते बोगी में सो रहे बाकी के पैसेंजर भी जाग गए। अभी वो लोग मेरे और उस आदमी के बीच चल रहे बहस की बजाय समझ पाते कि वो आदमी मेरी ओर इशारा करते हुए बाकी पैसेंजरों से बोला, देखो इस भोले महाराज को, दूल्हे की तरह ये सजे धजे हैं और उनकी दुल्हन बाहर स्टेशन पर इन्हें पुकार रही है और ये कह रहे हैं कि किसकी मैसेज? अरे भाई, तुमने कोई नशा वशा किया है क्या? खैर, हमको क्या लेना देना, तुम जानो और तुम्हारी दुल्हन जाने। इतना बोलकर वो आदमी वहाँ से चला गया। वो आदमी तो वहाँ से चला गया, पर वहाँ पर मौजूद दूसरे पैसेंजर मुझे घूरने लगे। हालांकि कोई कुछ कह नहीं रहा था, पर उनके चेहरे के हाव भाव से ये जाहिर हो रहा था कि वो मेरे बारे में गलत सोच रहे हैं। खैर, मुझे उनकी सोच से कोई लेना देना तो नहीं था, पर अब तक जो भी मेरे साथ घटा था उससे मुझे घबराहट होने लगी थी। फिर इसी बीच साइड लोअर बर्थ पर बैठी एक बूढ़ी अम्मा ने मुझे आवाज़ देते हुए कहा, बेटा, कोई कहा सुनी हो गई हो तो भूल जा और जाके अपनी दुल्हन को ले आ।
इससे पहले ट्रेन खुल जाए। देख वो बेचारी वहाँ पर बैठी रो रही है। उस बूढ़ी अम्मा ने जब ट्रेन की खिड़की से बाहर इशारा करते हुए कहा कि तेरी दुल्हन वहाँ पर बैठी रो रही है, तो मैं ये जानते हुए कि वो मेरी दुल्हन नहीं है, मैं तब पर भी अपनी बर्थ से नीचे उतरा और जब उस खिड़की से बाहर झांका तो सच में मुझे एक दुल्हन प्लेटफार्म के बेंच पर बैठी हुई नजर आई, जो पैर से सर तक गहनों से लदी हुई थी। उसका चेहरा तो घूंघट के चलते दिखाई नहीं दे रहा था, पर उसके गोरे गोरे हाथ से मुझे यह अंदाजा हो गया था कि वो बहुत ही खूबसूरत है। मेरी नज़रें अभी उसे ही निहार रही थी कि वो बूढ़ी अम्मा फिर से एक दफ़ा बोली, अब टुकुर टुकुर देखता ही रहेगा या उसे मना कर लाएगा। उस बूढ़ी अम्मा के ये कहते ही मैं उनसे बोला, अरे अम्मा मना कर तो ले आता उसे, पर वो मेरी दुल्हन है ही नहीं, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है। अभी मैंने इतना ही कहा था कि वो बूढ़ी अम्मा बोली, फिर तो हाथों में मेहंदी और आंखों में काजल लगाकर क्यों घूम रहा है। उस बूढ़ी अम्मा के ये सवाल करते ही मैंने उन्हें जवाब देते हुए कहा, जब मैं ट्रेन में चढ़ा था तब मेरी आंखों और हाथों में काजल मेहंदी नहीं लगी थी। पता नहीं किसी ने गहरी नींद में मेरे साथ ये सब मजाक कर दिया। ये कहते ही वो बुढ़िया बोली, जल्दी से अपना पैर का अंगूठा दिखा। उस बुढ़िया की ये कहते ही मैंने अपना जुराब उतारा तो मैंने पाया कि मेरे पैर के अंगूठे में एक सफ़ेद बाल बंधा हुआ है। अभी मैं इसका मतलब समझ पाता कि उस बुढ़िया ने बोला, वो जो बाहर बैठी है ना, वो तेरी ही दुल्हन है और वो तुझे अपने साथ लेकर ही जाएगी 50 दिन बाद। उस बूढ़ी अम्मा की बात सुनकर मैंने कहा, क्या अम्मा अभी क्या बात कर रही हो? मैंने कहा ना मेरी शादी नहीं हुई है। अभी मैं अपनी बात उस बूढ़ी अम्मा से ही कह रहा था कि उस अम्मा ने कहा, तेरी शादी नहीं बल्कि तुझे उसके साथ बांधा गया है और वो कोई दुल्हन नहीं है बल्कि एक ऐसी आत्मा है जो तेरी जान लेकर जाएगी। उस बूढ़ी अम्मा की बात सुनकर मैं उस वक्त डर तो ज़रूर गया, पर मैं ये नहीं मान सकता था कि वो प्लेटफार्म की बेंच पर बैठी दुल्हन कोई आत्मा या चुड़ैल है। और यही साबित करने के लिए मैं हंसते हुए ट्रेन से नीचे उतरा और उस बेंच पर बैठी दुल्हन की तरफ बढ़ा। अभी मैं उसके करीब पहुंचने वाला था कि तभी मुझे बहुत बुरी गंध महसूस हुई। वो गंध इतनी बुरी थी कि मुझे अपनी सांसें रोकनी पड़ी, जिसके चलते मुझे वापस से ट्रेन में आना पड़ा। मेरे चढ़ते ही ट्रेन भी खुल गई और वहाँ से निकलने के आधे घंटे बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया। और जब मैं वापस से अपनी बर्थ पर पहुँचा तो मैंने नोटिस किया कि वो बूढ़ी अम्मा जो मुझे उस दुल्हन को आत्मा बता रही थी, वो अपनी सीट से गायब है। मुझे लगा कि वो वॉशरूम गई होगी, पर अगली सुबह जब मैं ट्रेन से उतर रहा था तब भी वो बूढ़ी अम्मा नहीं दिखी। पर उनकी एक बात सच हो गई, ट्रेन से उतरते ही मुझे सांस लेने में बेहद दिक्कत होने लगी। मैं जैसे तैसे अपने घर पहुंच गया, पर उसी शाम मुझे अस्पताल जाना पड़ा, जहां मैं रात भर ऑक्सीजन पर रहा, पर तब भी सांस की दिक्कत बनी रही। फिर इसी बीच सारी जांचें हुई, पर कुछ भी नहीं निकला। और जब मुझे थोड़ी राहत मिली तो मुझे अस्पताल से छुट्टी भी मिल गई। पर एक हफ्ते के बाद मेरी तबीयत और भी ज़्यादा बिगड़ गई। मुझे सीधे आईसीयू में भर्ती करवाना पड़ा। और जब इस बार जांच हुई तो मुझे फेफड़ों का कैंसर निकला, जो कि बहुत ही हैरानी वाली बात थी। खैर वक्त रहते मेरा इलाज शुरू हो गया और फिर सब कुछ ठीक हो गया। हालांकि मुझे पूरी तरह ठीक होने में 2 साल का वक्त लग गया, पर मैं ठीक हो गया। पर आज भी मुझे ट्रेन की वो अजीब रात याद आती है। क्या था वो सब? ये सवाल आज भी मेरे मन के एक कोने में तीस मार रही है। तो दोस्तों इस कहानी में बस इतना ही। तो चलिए पढ़ते हैं आज की वीडियो में एक और कैब ड्राइवर की भूतिया कहानी की ओर। दोस्तों आसनसोल की तंग गलियों में, जहाँ की कोयले की धूल हवा में तैरती थी और हर सड़क पर जिंदगी की भागदौड़ सुनाई देती थी, रंजीत अपनी पुरानी पीली टैक्सी चलाता था। उसकी टैक्सी, जिसका नाम उसने सफ़र रखा था, शहर की धड़कन थी। रंजीत एक साधारण कैब ड्राइवर था, ना ज़्यादा बातूनी ना कम। उसकी आंखों में एक थकान थी जो सालों की मेहनत और अधूरी ख्वाहिशों की गवाही देती थी। लेकिन उसका दिल अभी भी जवान था और उसे हर नई सवारी में एक नई कहानी की उम्मीद रहती थी। दोस्तों उस दिन सूरज ढल रहा था। आसनसोल का रेलवे स्टेशन सवारियों से भरा था। रंजीत अपनी टैक्सी को स्टेशन के बाहर खड़ा करके इंतजार कर रहा था। हवा में ठंडक थी और कोहरे की हल्की चादर शहर पर छाने लगी। तभी 3 लोग धीरे धीरे उसकी टैक्सी की ओर बढ़े। उन तीनों के हाथों में लाठियां थी और उनकी आंखें बंद थी। उनके चेहरों पर एक अजीब सी शांति थी, जैसे वे इस दुनिया से परे किसी और सैर पर हों। पहला व्यक्ति बुजुर्ग था, जिसके बाल सफ़ेद और चेहरा झुर्रियों से भरा था।
उसने काले रंग का लंबा कोट पहना हुआ था जो जमीन को छू रहा था। दूसरा व्यक्ति मध्यम उम्र का था जिसके कंधे चौड़े थे और चेहरा कठोर। उसने साधारण कुर्ता पाजामा पहना हुआ था लेकिन उसकी चाल में एक ठहराव था। और तीसरा व्यक्ति बेहद ही जवान था, शायद 20 से 22 साल की उम्र होगी उसकी, लेकिन उसकी आंखों पर एक काला चश्मा चढ़ा था और वो हल्के हल्के मुस्कुरा रहा था जैसे उसे कोई मजाक याद आ गया हो। तभी रंजीत ने उन्हें देखा और बिना कुछ कहे टैक्सी का उसने दरवाजा खोल दिया। वो तीनों चुपचाप अंदर आकर बैठ गए और जो बूढ़ा आदमी था वो पीछे की सीट में बैठा और मध्यम उम्र वाला उसकी बाईं ओर और जो जवान था वो दाईं ओर बैठ गया। तभी रंजीत ने रियर व्यू मिरर में उनकी ओर देखा और कहा, साहब कहाँ जाना है आपको? तभी उस बूढ़े आदमी ने अपनी लाठी को जमीन पर हल्के से ठकठकाया और कहा, हमें वहां ले चलो जहां रास्ते खत्म होते हैं। पर रंजीत को ये बात बेहद ही अजीब लगी, लेकिन वो हंसा और बोला, वो तो ठीक है साहब, लेकिन कोई जगह का नाम तो बताइए। तभी उस जवान आदमी ने अपनी मुस्कुराहट को और चौड़ा किया और बोला, तू बस चल, रास्ता हम दिखाएंगे तुझे। तभी रंजीत ने कंधे उचकाए और टैक्सी स्टार्ट कर दी। उसे लगा कि शायद ये लोग मजाक कर रहे हैं या फिर किसी दूर दराज की जगह की बात कर रहे हैं, लेकिन जैसे टैक्सी स्टेशन की भीड़ से निकली तो मध्यम उम्र वाले ने कहा, बाएं ले लो। तभी रंजीत बाएं मुड़ गया। सड़क शहर की मुख्य सड़क थी जो आसनसोल को बर्नपुर से जोड़ती थी। फिर कुछ देर के बाद वो जवान आदमी बोला, अब सीधे चलो। तभी रंजीत ने गाड़ी सीधी रखी, पर सड़क अब संकरी होने लगी थी और दोनों तरफ खेत और जंगल ही दिखाई देने लगे। कोहरा भी अब गहरा रहा था और रंजीत को सामने का रास्ता धुंध में खोता सा लग रहा था। फिर उस बूढ़े आदमी ने कहा, अब दाएं ले लो। तभी रंजीत दाएं मुड़ा, लेकिन अब उसे अजीब सा लगने लगा क्योंकि यह रास्ता उसने पहले कभी नहीं देखा था। सड़क बेहद ही कच्ची थी और उसकी टैक्सी के टायरों के नीचे कंकड़ चरमराने लगे। उसने रियर व्यू मिरर में देखा तो उन तीनों के चेहरों पर वही शांति थी, लेकिन उनकी आंखें जो बंद थी उसे किसी गहरे रहस्य की ओर इशारा करती लगी। तभी रंजीत ने हल्के स्वर में कहा, साहब ये रास्ता तो मुझे जाना पहचाना नहीं लग रहा है। तभी उस जवान आदमी ने कहा, तुझे जाना पहचाना क्यों लगेगा, हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ कोई नहीं जाता। अब रंजीत का दिल धक से रह गया। तभी उसने सोचा कि शायद ये लोग कोई मजाक कर रहे हैं या फिर उसे लूटने की योजना बना रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज़ में एक अजीब सी सच्चाई थी जो उसे डराने की बजाय आकर्षित कर रही थी। पर उसने गाड़ी चलाना जारी रखा। रास्ता अब और भी अजीब होने लगा। सड़क के दोनों तरफ जंगल घना हो गया था और पेड़ों की शाखाएं टैक्सी को छूने लगी। कोहरा भी इतना घना था कि हेडलाइट की रोशनी भी बेकार हो रही थी। रंजीत को लगा जैसे वो किसी सपने में चला गया हो। फिर अचानक ही उस बूढ़े आदमी ने कहा, रुको। उस बूढ़े आदमी के ये कहते ही रंजीत ने ब्रेक दबा दिया और उसकी टैक्सी रुक गई। तभी रंजीत की नज़र सामने पड़ी तो उसने पाया कि सामने एक पुराना सा पुल था जो एक सूखी नदी के ऊपर बना था। पुल के उस पार काफ़ी अंधेरा था, जैसे वहाँ दुनिया खत्म हो गई हो। अभी रंजीत सामने देख ही रहा था कि तभी बीच वाले आदमी ने कहा, हम यहीं पर उतर जाएंगे। तभी वो तीनों धीरे धीरे टैक्सी से नीचे उतरे तो रंजीत ने देखा कि उनके कदम जमीन पर पड़ते ही कोहरा उनके चारों ओर नाचने लगा है। उस बुजुर्ग आदमी ने अपनी लाठी उठाई और रंजीत की ओर इशारा किया और बोला कि तू भी आ जा। तभी रंजीत ने हिचकिचाते हुए गाड़ी का दरवाजा खोला, पर उसे मालूम नहीं था कि वो क्यों उतर रहा था, लेकिन उसके पैर अपने आप ही चल पड़े। वो तीनों अंधे लोग धीरे धीरे पुल की ओर बढ़े और रंजीत उनके पीछे पीछे चल पड़ा। पर जैसे वो पुल के बीच पहुंचे तो कोहरा और भी गहरा हो गया। पर रंजीत को लगा जैसे वो हवा में तैर रहा हो। फिर अचानक ही कोहरा छटा, पर रंजीत ने अपनी आंखें मली। तभी रंजीत ने अपनी आंखें मली तो अब वो किसी अजीब सी जगह पर था। सामने एक विशाल मैदान था जिसके चारों ओर पहाड़ियाँ थी। आसमान में सितारे चमक रहे थे, लेकिन उनकी रोशनी बेहद ही ठंडी थी, जैसे वे किसी और दुनिया की हों। वो तीनों अंधे लोग अब भी उसके सामने थे, लेकिन अब उनकी चाल में एक अजीब सी ताकत थी। तभी रंजीत ने कांपती आवाज़ में पूछा, ये कौन सी जगह है? तभी उस बूढ़े आदमी ने कहा, ये वो जगह है जहाँ रास्ते ख़त्म हो जाते हैं और जहाँ से नए रास्ते शुरू होते हैं। पर रंजीत को कुछ भी समझ में नहीं आया। तभी उसने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन अब वो पुल गायब था और उसकी टैक्सी वहाँ से गायब थी। वो अब पूरी तरह से उन तीनों के रहम पर था।
तभी रंजीत ने कहा, देखिए मैं कुछ नहीं जानता और मुझे जाने दीजिए, आप लोग हैं कौन? तभी उस जवान आदमी ने कहा, हम वो हैं जो देख नहीं सकते लेकिन जानते सब हैं। हम वो हैं जो रास्ते बनाते हैं और जो रास्तों को मिटाते हैं। अब ये सुनकर रंजीत का दिमाग चकराने लगा। उसे लगा जैसे वो किसी पहेली में फंस गया हो। फिर मध्यम उम्र वाले आदमी ने कहा कि तू हमारे साथ चल, हम तुझे दिखाते हैं। अब रंजीत के पास कोई चारा भी नहीं था। वो उनके पीछे पीछे चल पड़ा। उस खाली मैदान के बाद एक जंगल आया, फिर एक नदी, फिर एक गुफा। हर कदम पर रंजीत को लगता था कि वो समय और स्थान की सीमाओं को लांघ रहा है। वो तीनों अंधे लोग उसे रास्ता दिखाते रहे, लेकिन उनके निर्देश अब शब्दों में नहीं बल्कि इशारों में थे। कभी वो बूढ़ा आदमी अपनी लाठी से जमीन पर एक निशान बनाता, तो कभी वो युवा हवा में उंगलियां घुमाता। फिर ऐसे ही दिन बीते और रातें बीती, पर रंजीत को भूख नहीं लगती थी और न ही नींद आती थी। उसे लगता था कि वो किसी अनंत यात्रा पर है। तभी उसने देखा कि वो तीनों अंधे लोग कभी कभी रुककर आपस में फुसफुसाते थे, जैसे वे किसी बड़े रहस्य पर चर्चा कर रहे हों। लेकिन जब वो पास जाता तो वो चुप हो जाते। फिर एक दिन वे एक पहाड़ की चोटी पर पहुंचे, जहां पर एक पुराना मंदिर था जिसकी दीवारें खंडर बन चुकी थी। उस मंदिर के बीच में एक बड़ा सा पत्थर था जिस पर अजीब से चिन्ह उकेरे गए थे। तभी उस बूढ़े आदमी ने अपनी लाठी से पत्थर को छुआ तो वो चमकने लगा। तभी रंजीत ने पूछा, ये क्या है? तभी उस मध्यम उम्र वाले आदमी ने कहा, ये समय का दरवाजा है। इसके पार वो सब है जो था, जो है और जो होगा। पर रंजीत को लगा जैसे उसका दिमाग फट जाएगा। तभी उसने कहा कि मैं ये सब नहीं समझ सकता, मैं तो बस एक कैब ड्राइवर हूँ, मुझे वापस जाना है। तभी उस जवान आदमी ने कहा कि पहले तुझे देखना होगा। तभी उस बुजुर्ग आदमी ने पत्थर पर फिर से लाठी मारी और एक तेज रोशनी फूटी। रंजीत ने अपनी आंखें बंद कर ली। जब उसने अपनी आंखें खोली तो वो एक अजीब सी दुनिया में था। वहाँ पर काफ़ी सारे लोग थे, लेकिन उनके चेहरे धुंधले थे। वहाँ पर एक शहर भी था, लेकिन उनकी इमारतें हवा में तैर रही थी। वहाँ पर समय भी था, लेकिन वो रुक रुक कर चल रहा था। तभी रंजीत ने देखा कि वो तीनों अंधे लोग अब उसके साथ नहीं थे, लेकिन उनकी आवाज़ें हवा में गूंज रही थी। तभी उन्होंने उसे बताया कि वो उस जगह पर है जहाँ सपने और हकीकत मिलते हैं। यहाँ हर इंसान अपने डर, अपनी ख्वाहिशों और अपने सच से रूबरू होता है। तभी रंजीत को अपनी जिंदगी के पल दिखाई देने लगे। वो पल जब उसने अपने सपनों को छोड़ा, वो पल जब उसने दूसरों के लिए खुद को भुलाया, और वो पल जब उसने खुद से झूठ बोला। तभी वो रोने लगा। उसे अपनी गलतियों का एहसास हुआ, लेकिन साथ ही उसे एक नई ताकत भी मिली। तभी रंजीत ने हवा में जोर से चिल्लाया कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे एक और मौका दो। और फिर इसके बाद सब कुछ बदल गया। वो फिर से उस पहाड़ की चोटी पर पहुंच गया। वो तीनों अंधे लोग उसके अब सामने थे। उस बूढ़े आदमी ने बोला, तुझे मौका मिला है, अब तू खुद रास्ता बनाएगा। पर रंजीत को कुछ समझ नहीं आया। तभी उसने पूछा, आप लोग हैं कौन? तभी उस जवान आदमी ने मुस्कुराकर कहा, हम वो हैं जो तुझे लेकर आए हैं, हम वो हैं जो तुझ में हैं, हम हैं तेरा अतीत, तेरा वर्तमान और तेरा भविष्य। दोस्तों, जैसे रंजीत की आंखें खुली तो वो अपनी टैक्सी में था। सामने वही पुराना पुल था और कोहरा अभी भी घना था, लेकिन अब उसे डर नहीं लग रहा था। तभी उसने टैक्सी स्टार्ट की और वापस से आसनसोल की ओर चल पड़ा। लेकिन रास्ता जो उसे सिर्फ कुछ घंटों का लगना चाहिए था, वो अनंत हो गया। वो सड़कों पर भटकता रहा। कभी उसे लगता कि वो आसनसोल पहुंच गया है, लेकिन फिर वो खुद को किसी अनजान जंगल में पाता। कभी उसे अपनी टैक्सी की सीट पर अपनी माँ की महक आती, तो कभी उसे अपने बचपन की हंसी सुनाई देती। फिर 3 साल बाद एक सुबह वो आखिरकार आसनसोल पहुंचा। शहर वैसा ही था, लेकिन अब रंजीत बदल गया था। उसकी आंखों में अब वो थकान नहीं थी। उसने अपनी टैक्सी बेच दी और एक छोटी सी किताबों की दुकान खोल ली। वहाँ वो बच्चों को कहानियाँ सुनाता था। कहानियाँ उन रास्तों की जो ख़त्म होते हैं और फिर शुरू होते हैं। लोग पूछते, रंजीत तुम 3 साल कहाँ गए थे? पर रंजीत ये कहकर जवाब देता कि मैं बस रास्ता बना रहा था, जिसे सुनकर लोग उसका मजाक बनाते। तो दोस्तों, इस कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर दें। तो मैं आपका दोस्त राजकुमार जल्दी ही मिलूँगा ऐसी एक और डरावनी भूतिया कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।